gift.
चलिए निर्माण संबंधी कचरे को साफ करते हैं। ये गाड़ी को ठीक करने का समय है, चलिए चलते हैं। लाइट लाल है, चलिए एक चौराहे के सामने रुकते हैं। अगला गेम चुनें। चलिए ये गाड़ी धोएं। डंप ट्रक। शाबाश। हुर्रे! अपना खुद का वाहन पार्क बनाएं। बस इतना ही। हमें ये गाड़ी तैयार करने की जरूरत है। ड्रॉप साइड ट्रक। हो गया। इस गाड़ी में ईंधन डालने का समय आ गया है। ड्रॉप। अच्छा काम करते रहिए। ये अहाते में पेड़ लगाते हैं। ये गाड़ी को ठीक करने का समय है, चलिए चलते हैं। क्रॉसिंग गेट बंद है, हमें ट्रेन के गुजरने का इंतजार करना होगा। अगला गेम चुनें। चलिए जंग हटाएं। चलिए उतरा हुआ रंग पेंट करें। रुकिए नहीं। हुर्रे! से पहले हम इकट्ठा करते हैं। ड्रॉप साइड ट्रक। बहुत अच्छा। कार के साथ एक साथ बाधाओं को पार करें। बाधा पार करने के लिए सही टूल पर टैप करें। रास्ता साफ करने के लिए लीवर को नीचे खींचें। अच्छा काम करते रहिए। और अब हम निर्माण समाप्त कर सकते हैं। वाह, आपने एक सुंदर घर बना लिया है। हमने कर दिखाया।